रहा होगा, जैसे कि हम डांस कर रहे हैं। ये ऊपर वाला हिस्सा है दोस्तों कंबाइन का, यहाँ मैं बैठा हूँ। ऐसे आप कभी इस प्रकार बैठने की कोशिश ना करें, झटके लगते हैं, झटका लगता है तो दोस्तों रिस्क ज़्यादा होती है। आज हमारे साथ है बलजीत भोसले जी, देखिए ये पुणे के लिए सड़क है, दोस्तों गाड़ी जा रही है, देखो आने को है लगभग। साली जिंदगी कंबाइंड के साथ दोस्तों, नई वीडियो नई जानकारी के लिए आप मेरे YouTube चैनल इंडियन वुमेन श्री राम को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि कोई भी नोटिफिकेशन वीडियो आपको मैं अपलोड करता हूँ वो आपको तुरंत मिले और आप उसका मज़ा ले सकें, आनंद ले सकें। मित्रों, कहीं भी धनिया की थ्रेसिंग के लिए कंबाइन से संबंधित किसी कार्य जैसे गेहूँ कटवाने के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। संभव हुआ तो हम आपका कार्य अवश्य करेंगे। दोस्तों, सरकार गाड़ी एक नंबर चलती है, इसका माल जो आता है एकदम क्लीन आता है। कभी कभी ऐसे गाड़ियाँ तो सभी ठीक होती हैं, लेकिन करतार मेरे हिसाब से फर्स्ट है। इसका माल जो है एकदम क्लियर आता है, क्लीन। देखिए दोस्तों, मैं आपको रियल बताता हूँ। ये धनिया की थ्रेसिंग चल रही है, इस प्रकार से धनिया की थ्रेसिंग की जाती है। देखें आप भाई, ये जो साउंड सुन रहे हैं चलो दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नए मसाले के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम। मुझसे बड़ों को प्रणाम, मुझसे छोटों को मेरा प्यार। मित्रों, अपने छोटे भाई को भूलना नहीं। कोई भी गलती अगर वीडियो में मुझसे हो जाती है तो उसके लिए मैं आप सबसे क्षमा मांगता हूँ। अपना प्यार हमेशा बनाए रखें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद मित्रों।